व्हाट्सअप नहीं गाइस, इट्स मी प्रो बैक विद वीडियो। तो आज की वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले वो है एसएस का सेरेबरस एलईडी बैकलाइट यूएसबी गेमिंग कीबोर्ड। तो आपको मैं पहले से बता देता हूँ, ये कोई भी हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड है, ये हमारा नॉर्मल डोम शेप्ड मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। और ये कीबोर्ड का मैं पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ और मेरे को पर्सनली यूज़ करके उनको ज़्यादा बेटर फील हो रहा है, क्योंकि ये मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड इतने पसंद नहीं है क्योंकि उनका साउंड बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ये एक नॉर्मल मेम्ब्रेन कीबोर्ड होने के साथ ही साथ बहुत अच्छी परफॉर्मेंस भी दे देता है। तो इस वीडियो में सबसे पहले चलते हैं इसके जल्दी से अनबॉक्सिंग में। तो सामने लिखा हुआ है सेरेबरस और नीचे उसे कुछ चीज़ें लिखी हुई है, जैसे कि फुल सेग मेटल प्लेट, स्प्लैश प्रूफ, 12 मैक्रो कीज और फुली रबराइज्ड फीट। और इसके पीछे देखना तो इसमें इसके सारी स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई है। इसमें दो ऑप्शंस दिखाए हुए हैं कि इसमें ब्लू लाइट भी है और रेड लाइट भी है, लेकिन ये बिल्कुल भी कोई RGB कीबोर्ड नहीं है। तो चलिए सबसे चलते हैं जल्दी से इसको खोल के देखते हैं कि अंदर हमें क्या क्या बॉक्स कंटेंट्स और हमारा मेन यूनिट कैसा दिखता है। तो सामने मेरे को एक बिल मिल जाता है और ये बिल मिला हुआ है मेरे को MD कंप्यूटर से, और हमारे भुवनेश्वर में MD कंप्यूटर का एक रिटेलर है। तो वहाँ से मेरे को ये कीबोर्ड बहुत ही चीप प्राइस में मिला है, क्योंकि ऑनलाइन प्राइसेस ऑलमोस्ट 3000 रुपीज़ तक जाता है इस कीबोर्ड का, लेकिन ऑफलाइन में मेरे को ओनली 1500 रुपीज़ मिले। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे MD कंप्यूटर प्राइवेट लिमिटेड लिखा हुआ है और इसको मेरे को छुपाना पड़ेगा क्योंकि उसमें मेरे पर्सनल डिटेल्स भी लिखे हुए हैं। तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है 1500 रुपीज़ ओनली। तो अगर हम इसके नीचे देखें तो यहाँ पे हमें एक नॉर्मल रबराइज फीड भी मिली हुई है। और अगर हम ऐसे सारे कीज़ को एक बार ऐसे कुछ भी दबा के देखें तो यार हमें बहुत अच्छा फील मिल रहा है, मतलब कि हमें वैसे मैकेनिकल वाला टेस्ट तो नहीं मिल रहा, लेकिन वैसे नॉर्मल जैसे कीबोर्ड होता है उनसे तो वे मोर बेटर हमें इसमें परफॉर्मेंस हमें मिलती है। और इसमें फीडबैक भी बहुत ही अच्छा है। हमें ऊपर यहाँ पे ऑडियो और बहुत से मल्टीमीडिया ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, जैसे कि आप उसको पॉज आगे पीछे कर सकते हैं और अपनी वॉल्यूम भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा विन लॉक दिया हुआ है ताकि जो गेमिंग के टाइम पे हमारा कोई भी गेम गलती से विंडोज़ बटन दबाते हुए बंद ना हो जाए। अब आ जाए हम इसके केबल की तरफ। तो हमें यहाँ पे 1.5 मीटर की केबल मिली हुई है, जिसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। ये आराम से ख़राब नहीं होने वाला है, इसे टाइम लगेगा। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा रफ़ यूज़ करेंगे तो वो शायद से ख़राब हो जाए। तो अब आ जाए हम इसके USB पोर्ट में। तो ये गोल्ड प्लेटेड नहीं है, लेकिन ये केवलर से बना हुआ है और ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन इसको मैं अपने मीवी के केबल से कंपेयर नहीं करूँगा, क्योंकि मैंने उसमें बहुत ही ज़्यादा अत्याचार किया था। लेकिन मैं इसमें अत्याचार नहीं कर सकता क्योंकि एक नॉर्मल कीबोर्ड और मेरे को इसके साथ कोई डांडिया तो खेलना नहीं है। तो इसको जैसे ही हम अपने CPU से जोड़ते हैं तो हमें हम लोगों को ब्लू लाइट और सारे तरह के इंडिकेशन हमें मिल जाता है। और हम चाहे तो फंक्शन प्लस उसके जो साइड का बटन से दबा के हम लोग अपनी लाइट बंद और उसको हम चीज़ें में चेंज कर सकते हैं। और हम लोग FN प्लस कैप्स लॉक दबाएंगे तो उसके हम लाइट की कलर चेंज कर सकते हैं। और इस कीबोर्ड में हमें ओनली ब्लू और रेड के ऑप्शन मिला और कोई कलर नहीं है इसमें। और अगर हम लोग फंक्शन प्लस पेज अप या पेज डाउन दबाएं तो हम इसके ब्राइटनेस को भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस कीबोर्ड में हमारी ब्लू और रेड दोनों कलर बहुत ही ब्राइट है। हमें कोई ऐसा नहीं लगता कि ये कम है, लेकिन ये लाइटें बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। अंधेरे में तो ये बहुत ही सही लगती है, और जब आपके रूम में अच्छी खासी रोशनी हो तब भी ये अच्छी तरीके से विजिबल होती है। और इस कीबोर्ड की सबसे अच्छी बात ये भी है कि हमें यहाँ पे मल्टीमीडिया के ऑप्शंस मिल जाते हैं ताकि हम अपने कीबोर्ड से सब कुछ कंट्रोल कर लें। और अगर स्ट्रीमिंग या फिर एडिटिंग टाइप पे ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि हम बार बार अपने माउस से नीचे जाके ऑप्शंस को चेंज करना हमें पसंद नहीं होता, लेकिन हम अपने कीबोर्ड से सब कंट्रोल करें तो बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। और ये कीबोर्ड की जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छी है, आराम से टूटने वाले नहीं है। और इसको ऐसा मैं यूज़ करा तो मेरे को इसके लुक एंड फील बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। लेकिन इससे कुछ चीज़ें ये भी बुरी बात है, चूँकि इसका प्राइस, इसके प्राइस में हम चाहें तो हमें मैकेनिकल कीबोर्ड भी मिल जाएगा, लेकिन पर्सनली मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ, मेरे को यूज़ करने में अच्छा लगता है, लेकिन उसका जो फीडबैक मेरे को मिलता है वो मेरे को खुद सेटिस्फाइंग नहीं लगता। तो इसलिए मैं सबसे ज़्यादा मेम्ब्रेन में ही जाता हूँ। तो आज के लिए वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक दबा दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आपको जानना है कि इसके मैक्रो कीज़ कैसे हमें प्रोग्राम करना है तो आप चाहें तो अपने YouTube पे सर्च भी कर सकते हैं, क्योंकि ये मेरे को बिल्कुल भी यूज़ नहीं है, इसलिए मैंने आपको नहीं भी दिखाया। सो दैट्स फॉर टुडे गाइस, दिस इज अमान खान साइनिंग ऑफ, बाय बाय।